खाना स्वाद होना चाहिए। एक वर्ड में अगर देसी खाने को मुझे एक्सप्लेन करना हो तो उसका वर्ड है बरकत। आपकी प्लेट पे भी बरकत नजर आनी चाहिए, डिश में भी बरकत नजर आनी चाहिए, खूबसूरती की, जेनरोसिटी की बरकत होनी चाहिए। वो ना हो तो मुझे लगता है कि मुझसे कुछ ले लिया गया है। If you could eat only one thing for the rest of your life, what would it be? मैं एक ही चीज खाता हूँ, मैं खिचड़ी खाता हूँ। Okay. मैं मल्टीग्रेन की खिचड़ी So खाता हूँ। simple, multigrain की खिचड़ी. Okay. Day and night. Every no night. My